बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको थ्रॉट ईचिंग कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। थ्रॉट ईचिंग कफ, जिससे हम गले में खराश के साथ खांसी भी कहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि थ्रॉट ईचिंग कफ क्या होती है, इसमें पेशेंट को कौन कौन से सिम्टम देखने को मिलते हैं और वो कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से इंसान को गले में खराश के साथ एक कफ का सिम्टम वो देखने को मिलता है। ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको थ्रॉट इचिंग कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी रीजन के बारे में बताऊंगा, इसकी कुछ अलामत के बारे में बताऊंगा और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि इस कंडीशन से पेशेंट को निकालने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। इन दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं, ये एक साइन होता है। इन दोस्तों, ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों, जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों, ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों, ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों, जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों, इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है, इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं, उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों, जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती, बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों, इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब मैं दोस्तों आपको थ्रॉट इचिंग कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, ये जो कफ होती है ये खास तौर पर गले में खराश के साथ इंसान को देखने को मिलती है। इन दोस्तों, अगर किसी इंसान के गले में खराश है और उसके साथ पेशेंट को एक कफ का सिम्टम जो ना वो देखने को मिलता है, दोस्तों इस कंडीशन को थ्रॉट इचिंग कफ कहते हैं। दोस्तों, ये जो कफ होती है ये आमतौर पर ड्राई होती है, यानी जो खुश्क होती है, और कभी कभार दोस्तों इसमें मामूली सी जो स्पुटम है उसकी भी एक्सपेक्टोरेशन जो है ना आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, जब गले के अंदरूनी हिस्से जिसमें फेरिंग्स और लेरिंग्स में इन्फ्लामेशन हो जाए, इसमें इन्फेक्शन हो जाए, तो दोस्तों इस कंडीशन में इसमें एक जलन जो है ना वो देखने को मिलती है। इसकी वजह से इंसान का जो थ्रॉट वाला रीजन होता है उसमें एक ड्राइनेस जो है ना वो देखने को मिलती है। दोस्तों, उसकी वजह से जो वहां पे जो असाब होते हैं, जो मसल्स होते हैं, उनमें जो है ना वो हसास हो जाते हैं, उनमें एक स्वेलिंग जो है ना वो देखने को मिलती है। और दोस्तों, जब उसमें एक स्वेलिंग देखने को मिलती है तो उसकी वजह से पेशेंट को बार बार जो है ना वो गला साफ करने की टेंडेंसी जो है ना वो देखने को मिलती है, और इसके साथ ही पेशेंट को एक कफ का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है। तो ऐसी कंडीशन को थ्रॉट इचिंग कफ जो है ना वो कहते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इसके पीछे कौन कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से पेशेंट को एक थ्रॉट इचिंग कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। तो सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट रीजन होती है वो होती है ड्राइनेस ऑफ थ्रॉट, यानी अगर किसी इंसान के गले में खुश्की है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिलता है। जब इंसान बात करता है या फिर पानी बहुत कम पीता है या फिर अगर एक मौसम में ड्राइनेस जो है ना वो देखने को मिलती है, तो इसकी वजह से पेशेंट को वहां पे एक ड्राइनेस की वजह से पेशेंट को एक कफ का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है एलर्जन। दोस्तों, अगर किसी इंसान को एलर्जी है, किसी धुएं की वजह से एलर्जी है या फिर किसी पोलन की वजह से एलर्जी है, तो किसी गर्दो गुबार की वजह से एलर्जी है, तो इसकी वजह से पेशेंट को एक थ्रॉट इचिंग कफ का सिम्टम जो ना वो देखने को मिलता है। होती है वो होती है वायरल इन्फेक्शन। इन दोस्तों किसी फ्लू की वजह से या फिर किसी इन्फ्लुएंजा की वजह से या फिर किसी को जो स्ट्रेप थ्रॉट में इन्फेक्शन की वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो ना वो देखने को मिलता है। या और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है टॉन्सिलाइटिस। इन दोस्तों, अगर किसी इंसान को टॉन्सिलाइटिस डिजीज है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है स्मोकिंग की वजह से पेशेंट को इस तरह का सिम्टम देखने को मिल सकता है। या फिर दोस्तों GERD की वजह से भी पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिल सकता है, जिसमें जो एसिड होता है वो ऊपर खुराक वाली नाली की तरफ जो है ना रिफ्लेक्स करता है, तो उसमें भी पेशेंट को एक कफ का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत होती है जो कि
थ्रॉट इचिंग कफ के केस में पेशेंट को देखने को मिल सकती है। ऐसे केस में सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट अलामत पेशेंट को देखने को मिलती है, वो होती है गले में खुजली। यानी पेशेंट को गले में खुजली की सिम्टम देखने को मिल सकता है। उसके साथ पेशेंट को एक ड्राई कफ जो है ना बार बार जो है ना वो देखने को मिल सकती है। इसके साथ पेशेंट जब भी बात करता है उसको एक खांसी जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद पेशेंट को रात के वक्त ज्यादा कफ जो है ना वो देखने को मिल सकती है। एक गले में चुभन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। एक गले में ड्राइनेस जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसमें दोस्तों कभी कभार एक स्पूटम जो है ना वो भी देखने को मिल सकता है। तो इस तरह के कुछ सिम्टम जो है ना पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से थ्रॉट इचिंग कफ के केस में पेशेंट को कवर अप करती हैं। इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो है सेनेगा। दोस्तों सेनेगा ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी बूढ़े आदमी को इस तरह का सिम्टम देखने को मिलता हो और इसके साथ पेशेंट को बार बात के साथ जो है ना एक कफ जो है ना वो देखने को मिलती हो। तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन सेनेगा बहुत अच्छा वर्क करती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो है वर्बैक्सम। दोस्तों वर्बैक्सम ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को ड्राई कफ खास तौर पर रात के वक्त बहुत ज्यादा हो और उसमें पेशेंट को बहुत ज्यादा जो है ना वो बेचैनी देखने को मिलती है। तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन वर्बैक्सम बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, वो है अरेलिया रेसिमोसा। दोस्तों अरेलिया रेसिमोसा ऐसे केस में बहुत ही अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को इतनी ज्यादा कफ देखने को मिलती हो कि मरीज को सोने ना दे, जैसे मरीज सोता हो तो उसको कफ आती हो और वो जाग जाता हो। ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन अरेलिया रेसिमोसा बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एज पर सिम्टम एज पर डायग्नोज के बाद रिकमेंड की जाती है, जो कि बहुत अच्छे तरीके से थ्रॉट इचिंग कफ के केस में पेशेंट को निकालने के लिए अपना रोल प्ले करती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।